नमस्कार पाणीपाग खबर आपन समस्त को स्वागत। आसिला कालबैशाखी प्रभाव में सारा राज्य में लगाण वर्षा उपकूल सह दक्षिण में प्रबल वर्षा नहीं सूचना रखिला पाणीपाग केन्द्र। 24 घंटे 7 जिले में प्रबल वर्षा बालेश्वर समेत 7 जिला को येलो वार्निंग जारी है। बिजुली घड़घड़ी सांग को वर्षा वज्रपात नहीं सतर्क रहा विभाग परामर्श। एपटे आगामी 2 ରୁ 3 घंटा मध्य 10ଟି जिले में होईपारे कालबैशाखी जनित वर्षा वज्रपात। तेज से सब जिला होउछि केउझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, कटक समेत खोर्धा जिला, जहाँकि आगामी किछि घंटा मध्य समस्त जिला मानकर गोटे कि 2ଟି स्थान में कोहला पाग सांग को हालुका व मध्यम धरणर वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी देखा मिल। एने पाणीपाग विभाग जारी होइछि बड़ सूचना। तेज निश्चय नजर पकातु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट। एपटे राज्य में भीषण होबार लगी दिनकू दिन ग्रीष्म प्रभाव। हिटवेव नहीं चेतावनी रखिछि विभाग। पश्चिम जलुछि 40 डिग्री पार करिबो ए समस्त जिलार तापमात्रा। 11 जिले में होईपारे एभली स्थिति। एपटे उपकूल जिलार 11 जिला को पुणी थे हिटवेव नहीं चेतावनी रखिला विभाग। तेज नजर पकातु कौन रही आज पाणीपाग को नहीं बड़ अपडेट। केउ सब जिला मानकर घड़घड़ी सह वर्षा वज्रपात लगी रहिबो, केउ सब जिला मानकर हिटवेव नहीं चेतावनी रखिछि विभाग। ता पूर्व वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करंतु। या सहित फेसबुक रे देखले निश्चय पेज को फॉलो सह लाइक, शेयर, कमेंट करिया पई जमा भी भूलंतु नहीं। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आसला पुणी बड़ सूचना। भीषण हेबारे लगी दिनकू दिन ग्रीष्म प्रभाव जो पश्चिम ओडिशा रे 45 डिग्री पार करिबो तापमात्रा। संबलपुर, झारसुगुड़ा, बरगड़, संबलपुर, देवगढ़, केउझर समेत अनुगुल, बौद्ध, सोनपुर, बलांगीर और कंधमाल, कलाहांडी जिला पाणीपाग विभाग सतर्कता सूचना जारी होइछि। ए समस्त जिला मानकर 45 डिग्री उपरे रहिपारे तापमात्रा आगामी 19 तारिख मध्य। कालबैशाखी आसुथिबारु राज्य पई आसिला पुणी बड़ सूचना। भीषण वर्षार संभावना करछि विभाग। बिजुली घड़घड़ी सह वज्रपात, घूर्णिझड़ सांग को केतक स्थान में कुआपथर वर्षार संभावना थिबा पाणीपाग केन्द्र सूचना रखाଯାଇଛି। आज 7 जिले में हेबो प्रबल वर्षा सह वज्रपात। बिजुली घड़घड़ी वज्रपात नहीं येलो वार्निंग देछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेज से सब जिला होउछि मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर समेत गंजाम और गजपति जिला। या सहित केन्द्रापड़ा जिलार अधिकांश स्थान में आज देखा मिल बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात। केतक स्थान में घूर्णिझड़र संभावना रही। 30 ରୁ 40 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सह आगक वर्षार परिमाण बढ़िबो। भीषण वर्षा वज्रपात देखा मिल। प्रबल वर्षा थिबारु अधिकांश स्थान को जारी होइछि येलो वार्निंग। 20 तारिख मध्य केउझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर समेत मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम देखा मिल भारी वर्षा वज्रपात सांग को घड़घड़ी।